ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਹਸਪਤਾਲ ਅਬਰੋਲ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 24 ਘੰਟੇ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਬਰੋਲ ਹਸਪਤਾਲ ਜਦ ਡਾਕਟਰ ਜੁਨਾਦ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਬਰੋਲ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਹਰ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘੱਟ ਖਰਚੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਸਰੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵਧੇਰੇ ਸਹੂਲਤਾਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟੈਸਟ ਸਕੈਨ ECG ਐਕਸ-ਰੇ एमआर ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਈ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਟੈਸਟ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘੱਟ ਖਰਚੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਵੇਖੋ ਟੀਵੀ ਨਿਊਜ਼ ਇੰਡੀਆ 255 ਪੱਤਰਕਾਰ ਰੰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਆਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਜੁਨਾਦ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਜੁਨਾਦ ਦਾ ਅਬਰੂਲ ਹਸਪਤਾਲ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ बता दीजिए ਉਸ ਕੋਲ ਕਿਹੜੇ ਹਸਪਤਾਲ ਮੇਰਾ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਏ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਜਨਾਇਦ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਹਾ ਅਬਰੂਲ ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਮੈਂ एज कंसल्टेंट फिजिशन काम कर रहा हूँ बेसिकली तो मैंने रिसेंटली ज्वाइन किया है चार पाँच महीने हो गए इस हॉस्पिटल में तो मैं अपना एक्सपीरियंस सबको बता दूँ इस हॉस्पिटल का तो जब से मैंने ज्वाइन किया है तो ये एक अच्छा हॉस्पिटल है आपको यहाँ पे हर किस्म की सेवा मिलती है जो भी हमारे यहाँ एड ज्वाइनिंग एरियाज़ हैं गुरदासपुर को ले तो एक अच्छी फैसिलिटी है हर कोई मरीज के लिए हमारे पास नहीं। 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 ज़्यादा मेरी कौन से आ रहे हैं पास? हमारे पास यूजुअली जो पेशेंट्स आते हैं वो अनकंट्रोल बीपी हाइपरटेंशन इसको बोलते हैं वो करके आते हैं अनकंट्रोल्ड ब्लड शुगर इसको डायबिटीज़ शुगर इसको हम बोलते हैं वो करके आते हैं या इन्फेक्शन में देखोगे हमारे पास मलेरिया uh, के पेशेंट्स आते हैं हमारे पास डेंगू के पेशेंट्स आते हैं हमारे पास एंटेरिक फीवर इसको टाइफाइड हम बोलते हैं वो पेशेंट्स भी आते हैं ये तो बेसिक पेशेंट्स हैं बट इससे ज़्यादा भी पेशेंट है कारिक पेशेंट्स वो भी हमारे पास आते हैं कोई परमरी पेशेंट होता है खांसी जुकाम वो सारी चीज़ें वो भी हमारे पास आते हैं इसी तरह न्यूरोलॉजिकल पेशेंट्स भी हमारे पास आते हैं तो हम एज हॉस्पिटल एज अ टीम यहाँ पर काम करते हैं हमारे पास बेसिकली यहाँ पे सारे मल्टी स्पेशलिटी है अवेलेबल हमारे पास जो डॉक्टर्स है सारी हर किसी सुपर स्पेशलिटी वाले डॉक्टर्स अवेलेबल है तो हम एज अ टीम सारी एज अ टीम अप्रोच करते हैं हर किसी पेशेंट को जो जो पेशेंट की जिस जिस डॉक्टर की जरूरत पड़ती है फिर हम वैसे वैसे ही पेशेंट को उसी हिसाब से ट्रीट करते हैं अगर जी जी हमारे पास एमरजेंसी ट्वेंटी फोर सेवन चल रही होती है तो कभी भी हमारे हमारे पास तो ऐसे ही आते रहते हैं किसी भी और सुबह चार बजे देखोगे रात के दो बजे देखोगे बारह बजे हर टाइम पे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन एमरजेंसी वाली हमारे पास फैसिलिटीज अवेलेबल है विद अच्छा बैकअप है सी टी एम आर आई हर कोई चीज़ उसी टाइम पर हो जाती है, तो है आप दे रहे हैं कौन कौन सी सुविधा है आप हमारे पास जब पेशेंट आते हैं आप देखो मिनिमम जो बेसिक से टेस्ट होते हैं हमारे पास जैसे आप सी से स्टार्ट करोगे लैब से इसी तरह के एफ इसी तरह ब्लड शुगर इसी तरह आपको एच बी एम उसी तरह जो अगर आप देखोगे अल्ट्रासाउंड सी स्कैन एम आर हम एनसीबी भी करते हैं यहाँ पे हमने अब रिसेंटली स्टार्ट किया है पी एफ टी भी अपने पेशेंट्स के लिए जो हमारे पास ये सी ओ पी डी वाले पेशेंट्स होते हैं या जिनको हमें डायग्नोज करना पड़ता है या हमारे पास जो एजमा वाले पेशेंट्स आते हैं उनके लिए अब रिसेंटली हमने पी एफ टी भी स्टार्ट किया है और साथ में रिसेंटली हमने ई जी भी स्टार्ट किया है तो हमारे पास हर कोई फैसिलिटी है छोटी सी छोटी टेस्ट से लेके से लेके बड़े वाले जितने भी टेस्ट हमारे पास है सारे के सारे अवेलेबल है आपको कैसा है नहीं एज कम्पेयर टू मुझे सुनने में आया कि जो बाहर वाले हॉस्पिटल है उस कंपैरिजन में हमारे पास रिजनेबल रेट्स है हम पेशेंट्स को रिजनेबल रेट्स हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं अब हमें ऐसे ही हम बोल नहीं पाते हैं तो जितना हम पर्सनली भी कर पाते हैं जो पेशेंट अफोर्ड नहीं कर पाते हैं उसी हिसाब से कंटिन्यूसली डिस्काउंट करते रहते हैं पेशेंट्स को पर्सनली